हेलो गाइज, क्या आप जानते हैं कि दुनिया भर में लगभग 393 तरह के तोते होते हैं? अगर नहीं तो आज हम आपको तोते के बारे में 15 ऐसे रोचक तथ्यों के बारे में बताएंगे जो आपको शायद ना मालूम हो। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगे, और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 1, तोते अपने बच्चों के नाम रख सकता है। ये नाम वे उम्र भर तक याद रख सकता है। फैक्ट नंबर 2, तोता भी इंसानों की तरह मोटे के शिकार होते हैं। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे छोटा तोता पाइगम हमारी उंगली के आकार का होता है। फैक्ट नंबर 4, दुनिया का सबसे बड़ा तोता माइकम लगभग 100 सेंटीमीटर लंबा है। फैक्ट नंबर 5, तोता अकेला ऐसा पक्षी है जो अपने भोजन को पैर में पकड़कर खाता है। फैक्ट नंबर 6, तोता का जीवन काल इंसान में जितना होता है। तोते की उम्र 20 साल से लेकर 80 साल तक हो सकती है। फैक्ट नंबर 7, दुनिया का सबसे ज़्यादा उम्र वाला तोता कोकिन था, जिसने 2016 में 82 साल की उम्र में तोते की मौत हो गई। इसका नाम गिनीज ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है। फैक्ट नंबर 8, दुनिया का सबसे पढ़ा लिखा पक्षी भी एक पुक नाम का तोता ही है, जिसके शब्दकोश में 1728 शब्द है। यह 1995 से ही गिनीज ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जगह बनाए हुए है। फैक्ट नंबर 9, अफ्रीका में पाए जाने वाले गिरी पैरोट दुनिया के सबसे अच्छी बोली बोलने वाले तोते हैं। ये 4 से 5 साल के बच्चे की तरह बोल सकते हैं। फैक्ट नंबर 10, दुनिया का सबसे वजनी तोता काकापो इतना भारी है कि वे उड़ भी नहीं सकता। ये एक बिल्ली जितना वजन का होता है। फैक्ट नंबर 11, एलिक्सा नाम का एक अफ्रीकी तोता धरती पर पहला ऐसा एनिमल है जिसने खुद का कोई सवाल पूछा। इसने पूछा कि व्हाट कलर हैज वाज। यह तोता इतना चतुर था कि यह 6 तक की गिनती गिन सकता है और 7 रंग पहचान सकता है और 35 अलग अलग तरह के आकार पहचान सकता है। फैक्ट नंबर 12, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला नाइट पैरेट दुनिया का सबसे अधिक छिपा हुआ और रहस्यमय पक्षी है। पिछले 100 साल में सिर्फ 3 आदमियों ने इसे देखने की पुष्टि की है। फैक्ट नंबर 13, भारत में घरों में तोता पालना गैरकानूनी है। फैक्ट नंबर 14, जितनी स्पीड से टाइगर दौड़ सकता है उतनी ही स्पीड से तोता उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 15, तोता इतनी स्पीड से भी उड़ सकता है कि दिल्ली को इधर से उधर 50 मिनट में पार कर सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना और अपने दोस्तों को भी ये वीडियो जरूर शेयर कर देना, और ऐसी ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो जय हिंद, वंदे मातरम।